नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अंकुश सिंह। आज मैं बताएंगे हमको बर्ड नेम यानी कि पक्षी का नाम। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। पहला है SWAN स्वान मीन्स हंस। नेक्स्ट है CRANE क्रेन मीन्स सारस। नेक्स्ट है HERON हीरोन यानी कि बगुला। फोर्थ है DUC डक मीन्स बतख। फिफ्थ है HEN हैन मीन्स मुर्गी। सिक्स्थ है COCK कॉक मीन्स मुर्गा। सेवेंथ है EAGLE ईगल मीन्स गरुड़। एट्थ है KITE काइट मीन्स चील। नाइन्थ है VULTURE व्हील वल्चर गिद्ध। टेंथ है HAWKFALCON हॉवक फैल्कन मीन्स बाज। फिर है DOVE डोव मीन्स फाख्ता। ट्वेल्थ है PIGEON पिजन मीन्स कबूतर। 13th है PARROT पैरोट मीन्स तोता। 14th है PEACOCK मीन्स मोर। 15th है SPARROW स्पैरो मीन्स गौरैया। 16th है MYNAH मैना मीन्स मैना। 17th है NIGHTINGALE नाइटेंगल मीन्स बुलबुल। 18th है CUCKOO कुको मीन्स कोयल। 19th है CROW क्रो मीन्स कौआ। 20th है WOODPECKER वुड पैकर मीन्स कठफोड़वा। 21th है BAT बैट मीन्स चमगादड़। 22th है OWL आउल मीन्स उल्लू। 23 है ऑस्ट्रिच मीन्स शुतुरमुर्ग OSTRCH। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए एंड बेल आइकन को ऑप्शन दबा दीजिए और हमारे साथ नाचिए। बाय दोस्तों।